ट्रेन की डिब्बों में लगी अलार्म चेन का संबंध ब्रेक पाइप से होता है और जब यह खींची जाती है तो ब्रेक पाइप से हवा का प्रेशर बाहर निकलता है और ट्रेन में ब्रेक लगने शुरू हो जाते हैं। ब्रेक लगने के कारण ब्रेक सिस्टम में हवा का प्रेशर अचानक से कम हो जाता है। ड्राइवर को इस बात का संकेत सिग्नल और हुटिंग सिग्नल मिल जाता है, जिससे वह समझ जाता है कि या तो ट्रेन की चेन खींची गई है या ट्रेन के ब्रेकिंग सिस्टम में कुछ गड़बड़ है, जिससे बाद वह सही कारणों की जाँच करता है। चेन पुलिंग करने वाले का पता लगाने के लिए पुरानी ट्रिक का इस्तेमाल करती है। दरअसल ट्रेन की जिस बोगी से ट्रेन खींची जाती है वहां जोर से एयर प्रेशर लीक होने की आवाज आती है। इस आवाज के सहारे भारतीय रेलवे पुलिस फोर्स उस बोगी तक पहुंच जाती है और फिर वहां मौजूद यात्रियों की मदद से चेन खींचने वाले व्यक्ति तक पहुंच जाती है।